पीसी बिल्ड कर लिया है और पीसी बिल्ड करने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, ये उसका पार्ट 3 है। अगर आपकी हार्ड डिस्क शो नहीं हो रही पीसी के अंदर तो इन स्टेप्स को फॉलो करो। सबसे पहले जाइए स्टार्ट मेन्यू पे एंड वहाँ पे टाइप कीजिए क्रिएट एंड फॉर्मेट हार्ड डिस्क पार्टीशंस एंड उसके बाद आपको आपकी हार्ड डिस्क का अनलोकेटेड स्पेस शो हो रहा होगा, उस पर टैप कीजिए और उसके बाद आपको ऑप्शन दिखेगा कि आपको जीपीटी के अंदर कन्वर्ट करना है या फिर एमबीआर के अंदर। तो जीपीटी के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। इसमें आपको मैक्सिमम हार्ड डिस्क का स्पेस दिखा रहा होगा तो उसको सबसे पहले चूज कर लीजिए एंड उसके बाद आप कोई भी लेटर अपने ड्राइव को असाइन कर सकते हो। इसके अंदर आप कोई भी अपना नेम दे सकते हो हार्ड डिस्क का, जो भी आपको देना है, जैसे कि 1 TB या 2 TB HSD। तो अपने हिसाब से अपना नाम सेलेक्ट कर लेना। मेक श्योर कि आपका NTFS सेलेक्टेड हो, देन जस्ट परफॉर्म अ क्विक फॉर्मेट एंड इट इज डन। वीडियो अगर पसंद आई हो तो फॉलो करो, लाइक कर देना।